हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नेचर एरा। दोस्तों, आज मैं अपनी C2 वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ कि कफ से कैसे निजात पाएं। दोस्तों, मौसम बदलते ही लोगों को सर्दी, जुकाम, बुखार, एलर्जी जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जिससे व्यक्ति सबसे ज्यादा परेशान सर्दी जुकाम की वजह से छाती में जमने वाले कफ से होता है। छाती में जमे कफ से राहत पाने के लिए ज्यादातर लोग एंटीबायोटिक दवाओं का सहारा लेते हैं, लेकिन कई बार ये दवाएं व्यक्ति को समय से राहत नहीं दिला पाती हैं। तो दोस्तों, मैं इसके लिए आपको कुछ नेचुरल उपाय बताने वाली हूँ जिसका यूज करके आप अपने कफ को बिल्कुल सही कर सकते। तो चलिए मैं आपको वो 5 नेचुरल उपाय बताती हूँ जो कफ में राहत दिलाने के लिए काफी ज्यादा कारगर माना जाता है। दोस्तों, सबसे पहले नंबर पे आता है कच्ची हल्दी। थोड़ी सी कच्ची हल्दी का रस लेके कुछ बूंदे गले में डाल लें, इससे आपको राहत मिलेगी। आप चाहें तो हल्दी के रस में थोड़ा गुनगुना पानी मिलाकर गरारे भी कर सकते हैं। हल्दी में मौजूद कैर्मिक नमक बलगम को पतला करने में मदद करता है। हल्दी में मौजूद एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण खांसी और सर्दी के इलाज में काफी ज्यादा कारगर माने जाते हैं। तो अगर आप कच्चे हल्दी का यूज करते हैं तो आपको काफी हद तक राहत मिलेगी अपने कफ में। दोस्तों, दूसरे नंबर पे आता है तुलसी और अदरक की चाय। तुलसी और अदरक में मौजूद एंटी इंफ्लेमेटरी, एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण सर्दी, खांसी, जुकाम में काफी ज्यादा राहत पहुंचाती है। ऐसे में छाती में जमा बलगम को बाहर निकालने के लिए तुलसी अदरक की चाय काफी ज्यादा कारगर माना जाता है। अगर आपको भी काफी ज्यादा कफ हो गया है तो अगर आप तुलसी अदरक की एक चाय बनाकर पीते हैं दिन में 2 बार, तो आपको काफी ज्यादा राहत मिलेगी। दोस्तों, तीसरे नंबर पे है नमक के गरारे। गर्म पानी में नमक डालकर गरारे करने से गले की खराश, सूजन और कफ की समस्या में राहत मिलती है। यह बलगम को ढीला करके बाहर निकालने में मदद करता है। तो अगर आप नमक के गरारे करते हैं तो यह आपको काफी ज्यादा हद तक फायदा पहुंचाएगा। दोस्तों, चौथे नंबर पे आता है गर्म पानी और पुदीने का तेल। गर्म पानी में पुदीने के तेल की 2-3 बूंदे डालकर भाप लेने से सीने में जमा कफ निकलने में आसानी होती है। इस उपाय को आप दिन में 2 से 3 बार कर सकते हैं, तो आपको काफी ज्यादा राहत मिलेगा। दोस्तों, 5वें नंबर पे आता है नीलगिरी। नीलगिरी के तेल की कुछ बूंदे नाक और छाती में लगाने से छाती में जमा कफ हटाने में काफी ज्यादा मदद मिलता है। इसके अलावा आप गर्म पानी में नीलगिरी का तेल मिलाकर स्नान भी कर सकते हैं। इससे भी आपको काफी हद तक मदद मिलेगी कफ को ठीक करने में। तो दोस्तों, ये कुछ नेचुरल उपाय हैं जो कफ की समस्या को जड़ से सही करने में काफी ज्यादा कारगर माने जाते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये इन्फॉर्मेशन थोड़ी सी भी पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।